हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मेरे पास गाड़ी है, टोयोटा की कैमरी है। अभी आपको दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये टोयोटा की कैमरी है, 2025 मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, गाड़ी मिसफायर कर रही है। अभी हमने कंप्यूटर में चेक किया तो इसका इंजेक्टर मिसफायर बता रहा था। अभी इंजेक्टर इसको खोला हूँ तो अभी मशीन पे चेक करते हैं। तो मशीन पे इंजेक्टर, चारों इंजेक्टर सेट कर दिया हूँ, 1 2 3 4 नंबर। अभी ये चालू है, चेक करते हैं अभी इसका लेवल कितना आता है, फिर उस हिसाब से पता चलेगा कौन सा इंजेक्टर खराब है। अल्हम्दुलिल्लाह इसका बखाज सेट कर दिया। अभी एक बखाज इसका ख़राब था, अभी इसको चेंज किया। गाड़ी आप देख सकते हैं एकदम स्मूथली है, अभी मिसफायर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह।